हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल तेरा संधू ब्लॉग। आज आया है इसी के बुश ठीक करने के लिए। यहाँ पे इसके साउंड आ रहा है इसी में, जो कि बुश का साउंड है। अभी आपको दिखाऊंगा बुश खोल के। ये देखो, ये अपने ग्रीसिंग करेंगे बुश के अंदर। आप देख ही सकते हो, ये बुश है। इसमें से एक कपलर होगा, वो निकालेंगे, इसको दोबारा से रीफिटिंग करेंगे। ये देखो, ये बुश है, इसको फिटिंग करेंगे दोबारा से ग्रीसिंग करके। ग्रीसिंग कर दी है, बुश लगा कर अब इसमें थोड़ी सी और एक्स्ट्रा ग्रीसिंग कर देंगे। अब ये देखो, अब ग्रीसिंग हो चुकी है। ये हमारी ग्रीस है, ये देखो, ये ग्रीसिंग है। अब इसको रीफिटिंग करेंगे इसी में, फिर इसको चेक करेंगे कि साउंड अब आ रहा है या नहीं आ रहा। 99% है कि साउंड बिल्कुल भी नहीं आएगा और एसी एकदम बढ़िया चलेगा और कोई इशू नहीं है इस एसी के अंदर। अब देख ही सकते हो, ये एक पार्लर है जो कि विकासपुरी में स्थित है। ये देखो, रीफिटिंग कर रहे हैं हम इसकी बुश की, ताकि ये साउंड बंद हो जाए और ये दोबारा से ये कंप्लेंट ना ही आए तो बढ़िया है। फ़िलहाल 99% है, ये कंप्लेंट वापस नहीं आएगी और बुश एकदम बढ़िया से काम करेगा। मेन बुश क्या होता है, सूखा होने की वजह से ना, जैसे कॉन्टीन्यूसली चलता है ऐसी, अंदर से ग्रीसिंग ख़राब हो जाती है, क्योंकि गर्म होने की वजह से ग्रीसिंग ख़त्म हो जाती है उसके अंदर। वो दोबारा से क्या होगा, थोड़ा साउंड शुरू कर देगा धीरे धीरे, क्योंकि रबड़ के साथ वो बुश, वो क्या होता है, जब आपस में जब ग्रीसिंग ही नहीं होगी, वो बुश रबड़ के साथ टच होकर वो साउंड करना शुरू कर देगा। फ़िलहाल मैंने बुश को फिट कर रहा हूँ। बुश फिट होते ही इसी को दोबारा रीस्टार्ट करेंगे, फिर सुनेंगे इसका साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। ये अपने एसी की ट्रे है, जो थोड़ी सी बाहर निकाल के इस बुश को फिट करेंगे। थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन काम सभी हो जाते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बुश को भी बिल्कुल उसके जो आपका अंदर आपका ब्लोअर लगा हुआ, उसकी हल्की छोटी सी रॉड बाहर आती है, बुश को बिल्कुल उसमें फिट करना पड़ता है। अगर तुम्हारी रॉड ऊपर नीचे होगी तो फिर साउंड करेगा ये एसी। थोड़ा सा ग्रीसिंग करके शाफ्ट को भी, फिर इसको करेंगे फिट। हाँ जी, ये आपकी शाफ्ट है जिसमें हल्की हल्की ग्रीसिंग कर रहा हूँ, ताकि हमारे जो बुश है वो आराम से फिट हो जाए। ये हमारा बुश फिट कर चुके हैं और साउंड सुनना देखना, बिल्कुल भी ज़रा सा भी साउंड नहीं आएगा। आप देख ही सकते हो, बिल्कुल साइलेंट हो गया हमारा एसी।